छाना बना रहे हैं जिससे बानी पीटीआई की जान को शरीर फतरात लाहा के مزید جانتے ہیں ادریس عباسی سے ادریس बताइए जी बिल्कुल देखिए मोहित जी मौजूदा जो जंगी सूरत हाल है उसके पेश नजर बानी पीटीआई की पैरो पर रिहाई के लिए इलाहाबाद हाई कोर्ट में वकील अली अमीन गन्नापुर ने वकील के स्पोर्ट्स के तवसल से दरखास्त दायर की है और उसमें सेक्रेटरी दाखिला सुप्रीटेंट आई जी पंजाब होम डिपार्टमेंट पंजाब और पेरोल डिपार्टमेंट को फरीक बनाते हुए ये इस की है कि पाकिस्तान होम एजेंसी की एमरजेंसी की हालत में है और भारतीय ड्रोन हमलों के जरिए मोदी हुकूमत जो है वो बेला जारी जारी रखे हुए है और मुख्तल पाकिस्तान के शहरों में जो है वो हमला किया गया है जिससे पानी पीटीआई की जान को शदीद खतरा लहा गए पानी आई ने बतौर वजे अजम मोदी हुकूमत को आलमी सतह पर बेनकाब किया और खतरा है कि अडियाला जेल पर भारतीय हमला जो है वो मुमकिन हादत बन सकती है जिस हवाले से जो है वो

हिदायत की गई है बानी पीटीआई ने हिदायत की कि जुनेद अकबर खैबर पख्तनखा में हर हफ्ते जलसे और कन्वेंशन का इनका करें जुनेद अकबर का कहना है अपोजिशन लीडर उमर एयूब को चेयरमैन पब्लिक अकाउंट कमेटी नामजद कर दिया है जरा के मुताबिक जुनेद अकबर को मुस्ताफी होकर पार्टी उमूर पर तोज्जो देने देने की हिदायत की गई है बानी पीटीआई ने हिदायत की जुनेद अकबर खैबर पख्तुनखा में हर हफ्ते जलसे और कन्वेंशन का इनका करें जुनेद अकबर का कहना है कि बानी चेयरमैन जब कहेंगे चेयरमैनशिप छोड़ दूंगा बानी पी ने अपोजिशन लीडर उमर को चेयरमैन पब्लिक अकाउंट कमेटी नामजद कर दिया है इस जरा के मुताबिक जुनेद अकबर को मुस्ताफी होकर पार्टी उमूर पर तवज्जो देने मकार दुश्मन को शिकस्त पीपल्स पार्टी आज योम तशक् मनाएगी हैदराबाद में पाक अफवाज को खराजी तहसीन पेश करने के लिए रैली निकाली वजीर इतलाक सिंह ने पाक फौज की फतः को तारीखी फतेह करार दे दिया शर्जील मेहमान कहते हैं दुनिया जान गई पाकिस्तान महफूज हाथों में है मोदी ने अपनी हर धर्मी ऐसी डेढ़ अरब जिंदगी दाव पर लगाई वो सिर्फ गुजरात का ही नहीं बल्कि एशिया का कसाई है मोदी ने पाकिस्तान पर जंग मुसलत करके शुरुआत की खत्म हमने की शाहनों ने भारतीय तैयारों का जो असर किया वो दुनिया ने देखा पूरी कौम मुतभद होकर जीत का जश्न मना रही है कोयटा में भारतीय फसदाइत के खिलाफ जश्न रैली और जलसा पाक फौज को तारीख की कामयाबी पर खराज तहसीन पेश वज बलोचि सरफराज मुफ्ती ने खिताब करते हुए कहा कि दहशत गर्द पाकिस्तानियों का कत्ल कर रहे हैं फलौ नौजवानों को एक ला हासिल जंग में रखेला जा रहा है रियासत ने अब तक बलोचिस्तान ने जंग शुरू नहीं किया अगर रियासत जंग शुरू करे तो यही हाल होगा जो भारत का एस फोर हंड्रेड सिस्टम के सामने मोदी की तस्वीर दरअसल शिकस्त का शिक है पाकिस्तान ने भारतीय डिफेंस सिस्टम को तबाह करने के शवाद बैन अमी बर के सामने रख दी है भारतीय साफी की पुरानी तस्वीर शेयर करके भारत की अस्करी नाकामी पर पर्दा डालने की कोशिश मारो भारतीय साफी शे वरोड़ा ने दो हजार उन्नीस की एक तस्वीर पर दोबारा पोस्ट की ताकि एस फोर हंड्रेड सिस्टम के नुकसान को छुपाया जा सके पी एस एल की दिफाई मुहिम में शानदार ट्विस्ट इंग्लिश बैटर एलेक्स हिल्स दोबारा इस्लामाबाद यूनाइटेड के उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और मज़ीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इजाजत दीजिए अल्लाह हाफिज़